हाँ जी दिस इज वी हैव यस्टरडे कंप्लीटेड द सेल ऑर्गेनेल दैट इज माइटोकॉन्ड्रिया. टिल नाउ वी हैव कंप्लीटेड ईआर, गॉल्जी, लाइसोसोम, वैक्यूल्स एंड माइटोकॉन्ड्रिया, राइट. कमिंग टू द नेक्स्ट सेल ऑर्गेनेल व्हिच इज फाउंड इन द प्लांट्स ओनली एंड दैट आर द प्लास्टिड्स, है ना. प्लांट्स में मिलती हैं सिर्फ प्लास्टिड्स, दे आर नॉट फाउंड इन द एनिमल्स, राइट. व्हाट्स एवर द नंबर ऑफ द ऑर्गेनेल इट इज. सो दिस इज फाउंड ओनली इन द plant cells, only in the plant cells, not found in the animal cell. The plastids, they are known to store something. These are the storing units. But what do they store? The plastids, they may store the pigments or they may store the food in the reserve form. Reserve food ki form mein bhi storage kar sakti hain ya pigments ko store karti hain. Theek hai, ab pigments mein bhi humne in plastids ko alag kar diya. Varyingly, if it stores the pigments that from the yellow to orange or reddish colorations, yellow, orange, red, ऐसे colorations में अगर ये storage देती हैं, then we call these plastids as the chromoplasts, ठीक है, or the chromoplastids, chromoplasts, colorful plastids, ठीक है, colorful plastids, they are the chromoplasts. Mainly their pigments range from yellow to red colorations. Okay, whereas the pigment that is green in color, if the green color pigment is present and is stored, then it will be called as chloroplast. Okay, so that is our organelle which is very familiar to you people, and that is chloroplast. But what if they store the reserve foods? Then they are not having any color. They are the colorless plastids, not having any pigment in them, so colorless, right? Or you can say they are white in color. Okay, so they are leucoplasts. They are called as leucoplasts. This is L, leucoplasts. Okay, L-E-U-C-O, leucoplasts. They may store the food as in the form of the oils, as in the form of the, you can say, starch. Okay, proteins. ये सारी forms में ये food को store करके रख सकते हैं. ऑयल्स की फॉर्म में, स्टार्च की फॉर्म में, प्रोटीन्स की फॉर्म में दे मे स्टोर द फूड एंड सो दे आर डिफरेंटली नेम्ड ऑल्सो. ठीक है, इनके नाम भी अलग अलग डाल दिए जाते हैं. अमाइलोप्लास्ट, इलायोप्लास्ट, इस तरह से नाम अलग अलग से डाल दिए जाते हैं. बट यू आर ओनली कंसर्न विद हेयर इन द डिटेल्स अबाउट द क्लोरोप्लास्ट ओनली. ठीक है, हमारे को जो डिटेल्स हैं वो सिर्फ इस ऑर्गेनेल की हैं. प्लास्टिड्स में से भी सिर्फ एक ही, दैट इज क्लोरोप्लास्ट. ठीक है, देयर आर सर्टन स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटीज एंड सम ऑफ द डिसिमिलैरिटीज बिटवीन द क्लोरोप्लास्ट एज वेल एज द माइटोकॉन्ड्रिया दैट वी स्टडीड यस्टरडे. फर्स्ट सिमिलैरिटी इन द माइटोकॉन्ड्रिया एंड द क्लोरोप्लास्ट इज दैट दीज बोथ आर द डबल मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स. ठीक है, ये ऐसी सेल ऑर्गेनेल्स हैं. यहाँ पे लिखो अभी नेक्स्ट, स्ट्रक्चर ऑफ chloroplast, structure of chloroplast. Now these are such a kind of the cell organelles that which have the double membrane, like mitochondria. This also has a double membrane structure, oval in shape. So this is the oval shaped cell organelle that is a chloroplast. Okay. बट हेयर द डिफरेंस लाइज इन कि जो इसकी इनर मेम्ब्रेन है दैट इज द इनर मेम्ब्रेन इज नॉट फोल्डेड इन साइड बट रादर इट इज अ स्मूथ मेम्ब्रेन रनिंग पैरेलल टू द आउटर मेम्ब्रेन. आउटर मेम्ब्रेन के साथ साथ पैरेलल रन कर रही है, सो दैट इज द इनर मेम्ब्रेन. क्लियर, दिस इज अ सेल ऑर्गेनेल both having mitochondria and chloroplast having the outer membrane and inner membrane, but here the inner membrane does not lead to the further production of the finger like structures called cristae. Wo nahi bante, bas do membranes hain continuous. Also the two chambers, jaise humne kal banaye the do chamber, outer inner chamber, aise hi yahan pe bhi hain. This is the outer chamber and
inner chamber. The inner chamber is surrounded by the inner membrane, and outer chamber is surrounded outer towards outer by the outer membrane, and towards inner side by the inner membrane. Okay, same as in mitochondria, that was called as a semi-autonomous cell organelle. Why mitochondria was called as semi-autonomous cell organelle? मैंने कल बताया था. हाँ जी. Yes, because it has its own DNA. Also, it can replicate on its own as per the requirement. Similarly, this chloroplast has its own DNA and can undergo the replication as per its requirement. So this is the circular DNA of chloroplast. So this is CHL DNA, chloroplast DNA. माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए को कैसे लिखते थे? एमटी डीएनए. दिस इज सीएचएल डीएनए. ठीक है, सर्कुलर डीएनए. सर्कुलर डीएनए में कहीं पे भी ज्वाइन नहीं करनी है दोनों लाइंस, इनको अलग अलग रखना है. ठीक है, सर्कुलर डीएनए. नाउ दैट वाज हैविंग अ स्पेशल यूनिट विच परफॉर्म्स इट्स फंक्शन कॉल्ड एज ऑक्सीजोम. है ना, माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजोम थी. यहाँ पे इसका फंक्शन क्या है? इट एक्ट्स एज अ फूड सिंथेसाइजिंग यूनिट फॉर द सेल. प्लांट सेल के लिए फूड सिंथेसिस में हेल्प करती है. ठीक है, सो दैट इज दे हेल्प इन दीज आर क्लोरोप्लास्ट आर आल्सो कॉल्ड एज अ किचन ऑफ प्लांट सेल. प्लांट सेल की किचन का भी नाम इसको मिला है क्योंकि यहाँ पे फूड सिंथेसाइज होता है. किचन ऑफ प्लांट सेल, है ना. So this is involved in the photosynthesis. This is involved in the process of the synthesis, that is photosynthesis. In the presence of the light, this will be preparing the food. ठीक है, trapping up the sunlight and then preparing the food. So उसके लिए यहाँ पे special units जो हैं, they are the disc-like structures called as thylakoids. This is a single disc-like structure which is called as a thylakoid. But the thylakoids are not arranged in this manner. That is a single नहीं होता. Thylakoids are I can say piled up to form a pile of thylakoids called as grana. ठीक है, ये single disc like क्या है? Thylakoid. और ये एक के ऊपर एक stacked होते हैं इस तरह. ठीक है, these are stacked one above the another, making a pile of thylakoids. कितनी भी units बना सकते हैं आप इसमें, चार पांच आठ दस जितनी मर्जी बना सकते हैं. But this will make a stack, and this stack as a whole is called as grana or granum. Okay, so there are numerous of these grana which are found here in the structure. So you can make it with any number of the thylakoids here and there, just in the inner chamber. So इस तरह से आपने इसको बनाना है. You can make it anywhere and just fill up the whole space inside, because now you are having the details of the cell organelles. So you will be asked to draw its structure also. This is your MCQ exam. So you won't be getting the structure as such for drawing, but for diagram based questions, definitely it will be there. So each and every minuteness of the diagram should be clear to you. So these are the stacks of the thylakoids. Now what is this single unit called as? The single unit or a single disc like structure is called as the thylakoid. This is a thylakoid. KOID. THYLAKOID. Thylakoid. And the stack of this. This is the stack of the thylakoids. है ना? This stack of the thylakoids is called as grana or granum. Singular is granum. And plural is grana. So this is grana or granum. Got it? Now all these grana, they are also interconnected with one another, forming a network of the interconnections. Okay? How they are forming the interconnections? Those layers which join these are called as lamellae. ठीक है, लैमिला बोलते हैं उनको.
पर वो लेमिला भी दो हिस्सों में, दो पार्ट्स में बटा हुआ है। एक वो जो थाइलाकॉइड से ओरिजिनेट कर रहा है, अब जैसे ये थाइलाकॉइड है, सिंपल ये थाइलाकॉइड है, ठीक है, थाइलाकॉइड एक्सटेंड करेगा अपनी वॉल को, अपनी मेम्ब्रेन को, सो दिस इज, इट इज गोइंग टू एक्सटेंड इट लाइक दिस, है ना, दिस इज फर्दर एक्सटेंडिंग एंड इट इज प्रोड्यूसिंग आउट द लेमिला वेन। दिस एक्सटेंडेड पार्ट जो एक्सटेंशन हुआ है स्ट्रोमा से, सॉरी थाइलाकॉइड से, ठीक है, इतने को हम बोलेंगे सिर्फ थाइलाकॉइडल लेमिला, इसको बोलेंगे थाइलाकॉइडल लेमिला। बाकी इधर से भी ऐसे ही थाइलाकॉइडल लेमिला एक्सटेंड होगा, है ना, ऐसा ही इधर से भी एक्सटेंड हुआ, समझ आया, दोनों तरफ से एक्सटेंशन हुई एंड देन दे मेक अ कनेक्शन एंड दिस होल बाकी सारा दैट विल बी कॉल्ड एज अ स्ट्रोमल लेमिला बिकॉज द फ्लूइड इनसाइड दैट इज अ स्ट्रोमा। आई लेबल इट समवेयर डाउन, यहाँ पे लेबल नहीं करता इसको, सो दिस इज द स्ट्रोमल लेमिला विल बी क्रिएटेड हेयर इन बिटवीन, क्लियर, लेबल हम नीचे कर लेते हैं। सो यू मेक नंबर ऑफ न्यूमरस, इट इज नॉट नेसेसरी कि इसको इसी से ही बॉन्ड करना है, दिस कैन ऑल्सो एक्सटेंड एंड लीड इट्स फॉर्मेशन एंड द यूनाइटिंग बिटवीन दिस, इसके साथ भी यूनाइट कर सकता है ऐसा, ठीक है, क्लियर हो गया, बंद नहीं करना इसको, कहीं पे भी अटैच नहीं करना लाइन्स को, एक्सटेंशन एंड देन ज्वाइनिंग द फर्दर, ऐसे, समझ आया, ठीक है। सो इस तरह से ये नेटवर्क बनाती हैं, किसी का भी किसी के साथ भी आप इस तरह से एक्सटेंशन प्रोवाइड कर सकते हैं, यू जस्ट मेक इट एंड देन वी विल लेबल इट। गेटिंग, ठीक है, ऐसे ही और भी बहुत सारी यूनिट्स होंगी, यहाँ पे भी पड़ी हैं यूनिट्स जो हमें अभी हाफ टर्न्ड में दिख रही हैं, तो उनके साथ भी यहाँ पे कनेक्शन आएगा। सो देयर इज अ नेटवर्क, अ ह्यूज नेटवर्क दैट ऑफ दीज लेमिले आर फाउंड विद इन दिस स्ट्रक्चर्स, ठीक है, सो कहीं पे भी किसी का भी कनेक्शन फटाफट से बनाओ, ड्रॉ इट, कंप्लीट इट। सो दिस वे यू कैन जस्ट कनेक्ट इट from here to there and hence this is the cell organelle which can be observed in the plants, ठीक है, ऐसे ही इधर भी इसके कोई भी cell organelle, ये grana present होगा तो उस तरफ भी अपने ये extensions लेके जा रहे हैं इस तरह, ठीक है, so ये दीवार के साथ नहीं है, ये inner membrane के साथ नहीं है, बेटा look here all of you, this is not towards the membrane, ye membrane ke sath attachments nahi hai, this is somewhere to the next grana which is away from it, theek hai, dusra side piche ho sakta hai, theek hai, because it is a three dimensional pura aisa kaisa rounded hai to usme kahin pe bhi present ho sakti hai ye wali jo extensions, theek hai, so this way this is going to always join to the other of the grana, got it or not, theek hai, haan ji, now you can label it, the one which is near to the thylakoid, bilkul near to the thylakoid, that is labeled as a thylakoidal lamellae or a lamella, piche e laga denge to wo plural ho jayega, thylakoidal lamella, and the middle one that is which is running throughout its fluid called as stromal lamella, what is that, क्योंकि उसका फ्लूइड जो है क्लोरोप्लास्ट का, उसको हम बोलते हैं स्ट्रोमा, ठीक है, दैट इज कॉल्ड एज स्ट्रोमा फ्लूइड, उसमें हम बोलते थे ना मैट्रिक्स माइटोकॉन्ड्रिया में, यहाँ का फ्लूइड जो है दैट इज कॉल्ड एज स्ट्रोमा, तो दिस लेमिला इज कॉल्ड एज स्ट्रोमल लेमिला, ठीक है, नेक्स्ट इज सिमिलर टू दैट ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया, दिस ऑल्सो हैज अ सेल ऑर्गेनेल पैक्ड विद इन, वॉट इज दिस सेल ऑर्गेनेल कॉल्ड एज, वॉट आर दी स्मॉलर स्ट्रक्चर राउंडेड पार्ट कॉल्ड एज, व्हाट टाइप ऑफ राइबोसोम्स,
What is the type of ribosomes found within? 70S. These are the 70S ribosomes found inside. So label these as 70S ribosomes. Okay? And again, the ground tissue, that is all having the fluidy mass within the cell organelle. And what is this fluid? This is the stroma. Got it? Better clear the structure? Any confusion to anyone? Online students? Anybody having any doubts? So fill this all with the dots. And this fluid is called as stroma. Done? So this is the cell organelle called as chloroplast. The structure of the cell organelle. Now the similarities and dissimilarities are clear. Okay. Finish up the drawing part of this. DNA khali nahi hota, ye DNA circular. Double membrane. So this is after the chloroplast. Now there is the next, that is the nucleus, which is acting as the brain of the cell. Brain of the cell. The cell's functioning is all controlled and coordinated by all the cell organelles functions. Everything is controlled and coordinated by the nucleus. Okay? So that is the brain of the cell. What is the other name for the nucleus? It's the brain of the cell. Why do I provide you the other names? Because these other names itself gives you the function for this. Okay, brain of the cell. The cell ka jo brain ka kaam, humari body mein jo brain ka kaam hai, wo cell ke andar nucleus kar raha hai. Okay, so we have studied two of the cell organelles with double membrane. This is also a cell organelle with the double membrane. But the membrane here, that is broken, you can say, or it is having some of the hindrances in between. This is rounded, not oval. Okay, so make it a round circle having the two of the membranes, but at points it has certain openings like this pores. Okay, at points it has certain openings. You can make as many pores you want, and because of these pores, this makes a flap in between. Ye pores ki presence ki wajah se इस तरह से ये फ्लैपी स्ट्रक्चर सा जो है वो प्रोवाइड करता है, जो दोनों तरफ से इस तरह सील्ड है और बीच में उसके स्पेस क्रिएटेड है ऐसा. ठीक है, आउटर इनर मेम्ब्रेन, राइट. सिमिलरली कंटिन्यू इट, विड्थ शुड रिमेन द सेम बट इट हैज सर्टन पोर्स. यू कैन मेक एज मेनी पोर्स इनसाइड इन दिस मेम्ब्रेन, जितने बनाने चाहते हो बना सकते हो. So this is the structure of the nuclear membrane. The nuclear membrane is double membrane bound, having outer and inner membrane. This is double membrane bound, having two of the membranes, outer and inner. Okay. This is the outer membrane. Again, a cell organelle with the two of the membranes, outer membrane and inner membrane. In between, this is having the space between the two of the membranes. We don't call it as the outer chamber now. ठीक है, जैसे उन दोनों में हमने chamber chamber का नाम दिया, ऐसा यहाँ पे chamber नहीं है. ठीक है, उस चैम्बर का अपना सिग्निफिकेंस है, इसलिए वहां पे चैम्बर नाम दिया गया. इन द फर्दर चैप्टर्स ऑफ फोटोसिंथेसिस इन प्लांट्स एंड रेस्पिरेशन इन हायर प्लांट्स. ठीक है, उन चैप्टर्स में आप पढ़ेंगे कि वहां उस चैम्बर का यानी आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच की स्पेस का क्या सिग्निफिकेंस है. ठीक है, वो वहां पे बढ़ाएंगे आपको उन चैप्टर्स में. बट फिलहाल यहाँ पे दिस इज नॉट नेम्ड एज अ चैम्बर, दिस इज कॉल्ड एज अ पेरीप्लाज्मिक स्पेस फिल्ड विद पेरीप्लाज्मिक फ्लूइड. ठीक है, this space in between, this is termed as peri
plasmic space and this periplasmic space is filled with the fluid called as periplasmic fluid. ठीक है, so this is having the fluid in between called as periplasmic fluid. Done. These are the special pore-like structures called as nuclear pores. Again of great significance because जब यहाँ पे इंफॉर्मेशन डीएनए की जो है वो पूरे आउटर सर्फेस को देनी है. आप इमेजिन करो, अभी इधर देखो, दिस इज द न्यूक्लियस विद इन द सेल. लेट्स से आवर बोर्ड इज द सेल. ठीक है, पूरा बोर्ड हमारा सेल है और ये बीच में न्यूक्लियस है जो हमारी इंफॉर्मेशन ऑफ द करेक्टर्स है. हम कहते हैं ना सिंपल में बड़ा अच्छे से बोल देते हैं कि पेरेंट्स के जो करेक्टर्स है जी ऑफस्प्रिंग में चले जाएंगे. और कैसे जाएंगे? इन द फॉर्म ऑफ द प्रोटीन्स. व्हाट्स एवर द करेक्टर्स यू हैव फ्रॉम टॉप टू बॉटम, दैट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द प्रोटीन्स यू हैव. ठीक है, अब वो जो प्रोटीन्स बनी है वो किसने कोड किया? डीएनए ने ना. डीएनए कहाँ पड़ा है? न्यूक्लियस के अंदर. लेकिन प्रोटीन सिंथेसाइजिंग फैक्ट्री यानी कि राइबोसोम्स कहाँ पे पड़े हैं? बाहर, न्यूक्लियस के बाहर, साइटोप्लाज्म में, है ना. राइबोसोम्स यहाँ है, डीएनए यहाँ है, तो इंफॉर्मेशन बाहर कैसे जाएगी? दैट इज थ्रू दीज न्यूक्लियर पोर्स. द इंफॉर्मेशन इज कैरिड थ्रू दिस न्यूक्लियर पोर बाय द हेल्प ऑफ द एमआरएनए. एमआरएनए याद आया? एमआरएनए कहाँ पड़ा पहले? प्रोकैरियोटिक सेल में, जहां हमने पढ़ा था कि राइबोसोम्स अटैच्ड होते विद एमआरएनए चेन. पढ़ा था ना, है ना. तो वहां एमआरएनए जो था वैसा ही एमआरएनए यहाँ पे भी है, स्ट्रैंड है एमआरएनए मैसेंजर आरएनए. एक्चुअली वो बनता ही डीएनए से. ठीक है, डीएनए से एक पूरा प्रोसेस है, वो आपको ट्वेल्थ में करवाएंगे. डीएनए से एमआरएनए बना, वो एमआरएनए यहाँ से निकल जाता है बाहर पोर्स में से. ठीक है, क्योंकि वो मैसेंजर है, उसे इसकी इंफॉर्मेशन उठाई, आगे ले गया टुवर्ड्स द राइबोसोम्स. वहां जाके उसको अलाउ करेगा कि अब यही वाली सेम इंफॉर्मेशन में प्रोटीन सिंथेसाइज करो. ठीक है, सो वहां पे पूरा प्रोसेस है, हाउ द प्रोटीन इज सिंथेसाइज्ड, हाउ दिस एमआरएनए इज बीइंग प्रिपेयर्ड, दैट इज विद द हेल्प ऑफ द ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन प्रोसेसेस, दैट यू विल स्टडी इन द जेनेटिक्स इन 12th. ठीक है, बट फिलहाल के लिए समझ आ गया व्हाट इज न्यूक्लियर पोर फॉर. ठीक है, सो नाउ कमिंग टू द इनसाइड ऑफ दिस. दिस हैज द न्यूक्लियस, हैज द क्रोमैटिन. हाँ जी बेटा, सो कंटिन्यूइंग दिस, देर वाज सम प्रॉब्लम विद द इंटरनेट. हाँ जी, सो दिस इज इनसाइड ऑफ दिस. दिस कैरीज द क्रोमैटिन मटेरियल. क्रोमैटिन मटेरियल इज फर्दर द क्रोमोसोम्स. जो हमने आपको याद है, सबसे पहले करवाया था सेल डिवीजन चैप्टर, उसमें मैंने इंटरफेस करवाई थी. इंटरफेस में क्या करवाया था हमने? सारा क्रोमैटिन मटेरियल ऐसा इंटेंगल्ड मास, बाद में कंडेंस होगा तो क्रोमोसोम बनाएगा. क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर भी आगे करेंगे. And so this is having the chromatin material that is all entangled within this organelle. ठीक है, इस तरह से entangled mass जो है वो है. ठीक है, plus इसमें भी starting ending points जो है वो नजर नहीं आते, इतना ज्यादा entangled हो जाता है. This chromatin material where it is having the highest number of the entangles, जहां पे भी आपके भी diagram में जहां पे भी होंगे, जैसे मेरे यहाँ पे नजर आ रहे हैं, तो हाईएस्ट इंटेंगल्स जहां पे भी हैं, देयर इट गिव्स अ डार्क स्पॉट लाइक अपेयरेंस एंड इट सीम्स एज इफ, जैसा यहाँ पे था मेरा ऐसा डार्क स्पॉट है. आप भी कहीं पे भी बना लो, जैसे ये एरिया में भी दिख रहे हैं कितने सारे इंटेंगल्स हैं. ठीक है, यहाँ पे भी सेंटर में भी बना सकते हो, जहां पे मर्जी आपके डायग्राम में है. तो दिस एक्चुअली इज कॉल्ड एज अ न्यूक्लियोलस. दिस इज कॉल्ड एज न्यूक्लियोलस. Nucleolus. Okay. What is this nucleolus? Nucleolus is a darkly stained body which is actually formed by the entanglement of the chromosomes. It seems as if, जैसे ये देखो अब दिख रहा है आपको कि जैसे इस पूरी डॉट में से ही ये सारे क्रोमैटिन्स निकल रहे हैं बाहर, है ना, ऐसे ही नजर आता है ना. So it is highly entangled mass जहां पे है वहां पे dark staining आता है, और वो dark staining जो है that is called as a nucleolus. It seems as if all the chromatin material is coming out or is getting organized from here only. ठीक है, this is being organized from here only. आपने ये ends यहाँ बीच में नहीं छोड़ने हैं, कोई भी open ends ना हो, सभी ends को खत्म कर देना है end में. ठीक है, join कर देना. Got it? Right?
Okay, so this is the nucleolus and the fluid of this. The fluid of the nucleus that is called as nucleoplasm. In the eukaryotes, cytoplasm and nucleoplasm, they are separated by the formation of the nuclear membrane in between. But in the prokaryotes, there is no such distinguishing or the separation in between the two. Okay, in between the two. अब न्यूक्लियोप्लाज्म में है क्या क्या? इसके अंदर डीएनए बनाने के लिए सब चीज प्रेजेंट है, ऑल द नाइट्रोजनस बेसिस, फोर टाइप्स, एटीजीसी, ठीक है, एंजाइम्स हैं जो हेल्प करते हैं इसकी आगे फर्दर रेप्लिकेशन में, ट्रांसक्रिप्शन में, ट्रांसलेशन में. देयर आर ह्यूज नंबर ऑफ द एंजाइम्स प्रेजेंट इन द न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है. देन देयर इज द यू कैन से एनर्जी फॉर्म्स आर ऑल्सो प्रेजेंट, दैट इज एटीपी, जीटीपी, सीटीपी, टीटीपी, ये सब प्रेजेंट है. इन देयर लोअर फॉर्म्स एएमपी, जीएमपी, सीएमपी, टीएमपी, ये सब प्रेजेंट है. टीपी क्या होता है? ट्राइफॉस्फेट होता है ना, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट. ऐसे ही एमपी होता है, दैट इज मोनोफॉस्फेट, ठीक है, सिंगल सिंगल फॉस्फेट, मोनोफॉस्फेट. एडीपी भी होते हैं डाइफॉस्फेट, और टीपी होता है ट्राइफॉस्फेट, ठीक है. ट्राइफॉस्फेट टूटता है तो डाइफॉस्फेट बनेगा, फिर एमपी बनेगा ऐसा. और जब ये रीबिल्ड होते हैं तो ये ऐसे दोबारा रिवर्सल में जाते, ठीक है. सो दीज आर द फॉर्म्स, राइट. सो दिस इज व्हाट, दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द एनर्जी प्रोडक्शंस, दे आर आल्सो फाउंड हियर विद इन द न्यूक्लियस ओनली. गॉट इट? सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियस. इसको भी लेबल करूं, दिस इज अ क्रोमैटिन मटीरियल, क्रोमैटिन मटीरियल. बाकी क्रोमोसोम्स का जो स्ट्रक्चर प्लस वेरिएशन है वो हम कल करेंगे, ठीक है. गॉट इट? नहीं नहीं, वो प्लाज्म बाहर नहीं आता, पोर साइज इज वेरी स्मॉल, प्लाज्मा इज डिस्टिंग्विश्ड प्रॉपरली, डिफरेंट प्रॉपरली, ठीक है. हाँ जी, ठीक है बच्चे. क्रोमोसोम्स एंड फर्दर वेरिएशंस विल डू टुमारो, सॉरी ऑन मंडे. सो थैंक यू सो मच, हैव अ ग्रेट डे, गुड बाय.